खबर जनपद बदायूं से है, जहां थाना उज्जैनी क्षेत्र अंतर्गत ग्राम निवासी मानसिक रूप से विक्षुब्ध युवक की बीती रात्रि विद्रोही रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से कटकर हुई मौत। मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा मृतक के शव को लिया गया अपने कब्जे में। सूचना मिलने पर मृतक के परिवार में मचा हाहाकार। पेश है SSS 24 न्यूज बदायूं दस्तक सच की ये रिपोर्ट। हो गया ट्रेन का दो खींच भी लेती है ट्रेन बोली चले आते हैं लोग देख सकते नहीं कि ट्रेन के नीचे से लोग खाली भी बच जाते हैं उनका कोई पता वैसे तो वही है।